السلام علیکم عزیز طلبہ طالبات، آج ہم اپنی گفتگو کو ایکسپرٹ سسٹمز کے بارے میں، جو تعارفی گفتگو پچھلے ایک یا دو پروگراموں میں ہم نے کی تھی، اسی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے اور ہم ایکسپرٹ سسٹم کو زیادہ بہتر طریقے پہ سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو آج ہم دیکھیں گے ہاؤ آر ایکسپرٹ سسٹمز آرگنائزڈ، اور اسپیسیفکلی آج ہم ول ڈسکس آرگنائزنگ نالج۔ ہم نے، آپ کو یاد ہوگا کہ پریویس پروگرامز میں ہم نے دیکھا تھا کہ نالج جو ہے دیٹ از ایٹ دی کور آف ایکسپرٹ سسٹمز، اور آرگنائزنگ نالج میں ول ڈسکس فیکٹس اینڈ رولس، اینڈ دین ول ڈسکس اسٹرکچرنگ ایکسپرٹ سسٹم، کہ ایکسپرٹ سسٹمز کو کس طرح سے اسٹرکچر کیا جاتا ہے، اور دو اہم حصے ایکسپرٹ سسٹم کے، کہ نالج بیس اور انفرنس انجن جو ہے، ان کے بارے میں ہم ذرا تفصیل سے دیکھیں گے۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے ڈومین نالج کی اپنے پچھلے پروگرامز میں بہت زیادہ بات کی، تو ریپرزینٹنگ نالج، اس کی جو دو اسکیماز ہیں، رول بیسڈ میتھڈ آف ریپرزینٹنگ نالج اور فریم بیسڈ میتھڈ آف ریپرزینٹنگ نالج، ہم اس پر بات کریں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے پروگرام میں ہم نے نالج کی، یا ڈومین نالج کی اہمیت پہ بہت زیادہ زور دیا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ کارپس آف نالج جو ہے دیٹ فارمز کور آف دی ایکسپرٹ سسٹم۔ اب اس نالج کو ہم ایکسپرٹ سسٹم کے لیے کس طرح سے کیپچر کرتے ہیں، اور کیپچر کرنے کے بعد کس طرح سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، یہ ایک اہم چیز ہے۔ نالج بیس جو ہے، نالج کو ہم سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ نالج کیا ہے۔ نالج بیسیکلی از دا انفارمیشن اے کمپیوٹر پروگرام نیڈس ان آرڈر ٹو بیہیو انٹیلیجنٹلی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اے آئی کا گول کیا تھا، اے آئی کا گول یہ تھا ٹو میک کمپیوٹر پروگرامز جو کہ انٹیلیجنٹلی بیہیو کریں، اور میک سسٹمز دیٹ کین بی ماڈل، کہ یہ سسٹم جو ہے وہ سوچ رہے ہیں، دے کین تھنک اینڈ بیہیو انٹیلیجنٹلی۔ تو نالج کیا چیز ہے؟ نالج از دیٹ انفارمیشن اے کمپیوٹر پروگرام نیڈس ان آرڈر ٹو بیہیو انٹیلیجنٹلی، اینڈ اٹ کین بی آرگنائزڈ ایز فیکٹس اینڈ رولس۔ اب فیکٹس کیا ہیں؟ انفارمیشن اباؤٹ دی ڈومین، وہ فیکٹس ہیں۔ ہم اس زیادہ ذرا تفصیل سے آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ فیکٹس کیا ہیں۔ فار ایگزامپل، میری عمر 45 سال ہے، دیٹ از اے فیکٹ۔ اس کمرے کی ڈائمینشنز کیا ہیں، دیٹس اے فیکٹ۔ یہ کیمرہ جو ہے، یہ پلاسٹک کا اور گلاس کا بنا ہوا ہے، دیٹس فیکٹ۔ یہ روشنی جو ہے، یہ آ رہی ہے لائٹ سے آ رہی ہے، یہ الیکٹریسٹی سے آ رہی ہے، یا جنریٹر سے آ رہی ہے، دیٹ از فیکٹ۔ یہ کمپیوٹر ہے، دس از فیکٹ۔ اس کمرے کی ڈائمینشنز کیا ہیں، فیکٹس۔ تو نالج جو ہے کسی بھی ڈومین کے بارے میں، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سامنے والے دو دانت ہیں، ڈینٹسٹری کی ٹرم میں اس کو کچھ کہتے ہوں گے، دیٹ از فیکٹ۔ میرے 32 دانت ہیں، دیٹس فیکٹ۔ اب کسی بھی ڈومین کے بارے میں، آرکیالوجی، زمین کی، آپ لیٹ سے جو جیولوجسٹ کی لینگویج میں، زمین کے جو ویریس اسٹیٹاز جو ہیں، دیٹ از فیکٹس۔ تو نالج کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں فیکٹس کی شکل میں، یا پھر رولز کی شکل میں۔ رولز کس طرح سے ہوتے ہیں؟ رولز کے دو بیسیکلی پورشن ہوتے ہیں، اف اور دین۔ اف کیا ہے؟ اگر ایک سرٹن سچویشن، اف دیٹ کنڈیشن ہولڈز، دین جو ایکشن ریکمینڈڈ ہے، وہ چیز جو ہے وہ دین پورشن میں آئے گی۔ تو نالج کو ہم کس طرح سے آرگنائز کرتے ہیں؟ فیکٹس کی شکل میں آرگنائز کرتے ہیں، اور رولز کی شکل میں آرگنائز کرتے ہیں۔ اور رولز کے فردر دو حصے ہوتے ہیں، ایک اف پورشن ہے، ایک دین پورشن ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں فیکٹس۔ فار ایگزامپل، میں نے پہلے فیکٹس کی کام عام فہم زبان میں کچھ مثالیں دیں۔ یہاں پہ ہم ٹیکنیکل لینگویج میں وی سے فیکٹس کیا ہے؟ ٹینک نمبر 23 کنٹینز سلفیورک ایسڈ۔ یہ ایک فیکٹ ہے، کسی بھی جگہ پہ، کسی کیمیکل پلانٹ میں یا کسی فیکٹری میں، انہوں نے کہا جی کہ یہ ٹینک نمبر 23 ہے، دیٹ کنٹینز سلفیورک ایسڈ۔ ٹھیک ہے۔ سملرلی ایک اور فیکٹ ہے، ایج آف دا چائلڈ واز 12، اور لیٹ سے لیس دین 12، دیٹ از اے فیکٹ۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اور بہت سارے، کسی بھی پرٹیکولر ڈومین کے بارے میں
फैक्ट्स हैं और फिर कुछ रूल्स भी हैं। रूल्स की यहाँ पे मिसालें कुछ दी हुई हैं। इफ़ सल्फेट आयन टेस्ट इज़ पॉजिटिव द स्पिल मटेरियल इज सल्फ्यूरिक एसिड। ये इफ़ पोर्शन है कि इफ़ जो भी वट एवर टेस्ट हैज बीन कंडक्टेड तो उसका सल्फेट आयन जो है टेस्ट, अगर सल्फेट आयन का टेस्ट जो है वो पॉजिटिव है देन वी कैन कंक्लूड, हम ये चीज़ जो है इससे इन्फर करते हैं, सल्फेट आयन के टेस्ट के पॉजिटिव होने से हम ये चीज़ इन्फर करते हैं देन कि अगर वो मटेरियल स्पिल हुआ है तो स्पिल मटेरियल इज़ सल्फ्यूरिक एसिड। इसी तरह से हम एक और रूल की बात करते हैं, इफ़ द एज ऑफ द चाइल्ड इज़ लेस देन 12, ठीक है, वी से कि इफ़ द एज ऑफ द चाइल्ड इज़ लेस देन 12 देन चाइल्ड कैन बी प्रोवाइडेड फाइनेंशियल सपोर्ट। ये किसी अलर्ट से गवर्नमेंट का जो फाइनेंशियल सपोर्ट सिस्टम जो है उसमें ये एक कानून है, एक रूल है। तो उस रूल को हम जब नॉलेज रिप्रेजेंट करने की बात करते हैं तो नंबर वन फैक्ट्स की शक्ल में उसे रखते हैं, जैसे हमने ये कहा कि फैक्ट्स जो है क्या, टैंक नंबर 23 कंटेन्स सल्फ्यूरिक एसिड, एज ऑफ द चाइल्ड इज़ 12 ईयर्स, या फिर हम उसको रूल्स की शक्ल में रख सकते हैं, इफ़ सल्फेट ऑयन टेस्ट इज़ पॉजिटिव देन the spill material is sulfuric acid, and similarly yet another rule, if the age of the child is less than 12 child can be provided, then the child can be provided financial support. To ye representation ke tarika hai knowledge representation ka, either in the shape of the facts or in the shape of the rules. Acha isme ye cheez, ek cheez jo hai wo bahut ahem hai ki rules or facts jo hain they are not always true or false. आप उसे 100% ये नहीं कह सकते कि ये इस तरह से ही है, आप उसमें एक हमारे पास वी नीड ए मैकेनिज्म इन ऑर्डर टू रियली डिटर्मन कि जो फैक्ट हम लिख रहे हैं वो फैक्ट कितना सच्चा है, हाउ फार दैट इज करेक्ट, दैट फैक्ट इज हाउ फार दैट फैक्ट इज करेक्ट। सिमिलरली जब हम रूल की बात करते हैं तो वो रूल जो है उसमें सर्टेनिटी कितना है, इस चीज़ को कैप्चर करने के लिए वी इन द एक्सपर्ट सिस्टम एरिना वी हैव इंट्रोड्यूस्ड ए कॉन्सेप्ट ऑफ सर्टेनिटी फैक्टर कि एज आई मेंशन फैक्ट्स एंड रूल्स आर नॉट ऑलवेज ट्रू और फॉल्स, वन कैन नॉट से विद सर्टेनिटी एज सच एन एलिमेंट ऑफ सर्टेनिटी फैक्टर इज इंट्रोड्यूस्ड। मैनी ऑफ द रूल्स इन एक्सपर्ट सिस्टम्स आर ह्यूरिस्टिक्स, रूल्स ऑफ थंब और सिंप्लीफिकेशन that effectively limit the search for solutions. याद रखने की चीज़ें कि facts और rules जो हैं वो 100% true या false भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते, अगर नहीं हैं तो हमें certainty factor का element जो है वो add करना पड़ेगा। इसी तरह rules जो हैं, rules में हम heuristics से यहाँ पर फ़ायदा लेते हैं और where the heuristics is involved तो वहाँ पर आप विद पूरे यकीन के साथ कोई चीज़ या किसी रूल को आप नरेट भी कर सकते हैं और पूरे यकीन के साथ नहीं भी नरेट कर सकते। तो इसको हम फैक्ट्स या रूल्स में किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, फैक्ट्स फॉर एग्जांपल जब हम ये कहते हैं, जब हमें 100% यकीन है दैट टैंक नंबर 23 कंटेन सल्फ्यूरिक एसिड तो वी कॉल सर्टेनिटी फैक्टर इज 1.0, और जब हम कहते हैं द एज ऑफ चाइल्ड इज लेस देन 12 तो हमें शक है, इफ़ वी से सर्टेनिटी फैक्टर इज़ लेस देन 0.8 तो बज़ाहर हम ये कह सकते हैं कि हमें नज़र तो आ रहा है कि ये बच्चा जो है ये 12 साल से छोटा है, एज ऑफ द चाइल्ड इज़ लेस देन 12 हमें बज़ाहर ये नज़र आ रहा है, लेकिन हम यकीन के साथ ये नहीं कह सकते, एज सच हमारा सर्टेनिटी फैक्टर जो है 1.0 नहीं है 0.8 है। सिमिलरली रूल्स में जब हम देखते हैं इफ़ सल्फेट आयन टेस्ट इज़ पॉजिटिव, अगर हम ये कह सकते हैं कि ये टेस्ट जो है पॉजिटिव होना, टेस्ट का पॉजिटिव होना विद द सर्टेनिटी फैक्टर ऑफ 1.0 हम कह सकते हैं तो देन वी कैन से द स्पिल मटेरियल इज सल्फ्यूरिक एसिड विद द सर्टेनिटी फैक्टर ऑफ 1, ठीक है। और जब हम ये कहते हैं द एज ऑफ चाइल्ड इज लेस देन 12 विद सर्टेनिटी फैक्टर 0.8 तो सिमिलरली द प्रोविजन और द अवेलेबिलिटी ऑफ द फाइनेंशियल सपोर्ट फॉर दैट पर्टिकुलर चाइल्ड for which the certainty factor is 0.8 instead of 1.0, to will say ke then
दी अवेलेबिलिटी और वो कंडीशन जो है बच्चे की कि अगर 12 साल से कम उम्र का है उसको फाइनेंशियल सपोर्ट दी जा सकती है, तो उसमें भी हमारे पास सर्टेनिटी का एलिमेंट जो है वो 1 नहीं है, वो थोड़ा कम रहेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ याद रखने वाली है, वंस अगेन आई रिपीट, कि फैक्ट्स और रूल्स जो हैं वो 100% ट्रू या फॉल्स हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। अगर नहीं है तो हमें सर्टेनिटी फैक्टर का जो कॉन्सेप्ट है उसको अमल में लाना पड़ेगा। एक और अहम चीज़, मोस्ट ऑफ द एक्सपर्ट सिस्टम्स आर ह्यूरिस्टिक, रूल्स ऑफ थंब और सिंप्लीफिकेशंस दैट इफेक्टिवली लिमिट द सर्च फॉर सॉल्यूशंस। यहाँ पे ये बात आप जहन में रखें कि एक्सपर्ट सिस्टम्स में हम इंफॉर्मेशन कैप्चर कर रहे हैं और टू द बेस्ट ऑफ आवर नॉलेज, टू द बेस्ट ऑफ आवर एबिलिटीज वी ट्राई टू मेक द करेक्ट डिसीजन। लेकिन ये बात यहाँ पे जहन में रखने की है कि वो एक्सपर्ट सिस्टम्स आर बिल्ट ऑन द फिलोसफी ऑफ ह्यूरिस्टिक्स, रूल्स ऑफ थंब। जनरली ये होता है, जनरली ये ट्रू है, जनरली ऐसे होगा, सिचुएशन ये हो तो इस तरह से करना चाहिए। ये एलिमेंट जो है एक्सपर्ट सिस्टम में मौजूद है, ह्यूरिस्टिक का एलिमेंट जो है वो मौजूद है। इसलिए आप किसी चीज़ को 1 and 1 equal 2 जो है एक्सपर्ट सिस्टम्स की लैंग्वेज में जब आप रूल लिखते हैं तो आपको सर्टेनिटी फैक्टर से क्वालिफाई करना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि चूंकि ये रूल है और ये रूल जो है ये 100% ये ट्रू है या फॉल्स है। तो एज सच प्लीज़ रिमेंबर दैट रूल्स ऑफ दी मोस्ट ऑफ द एक्सपर्ट सिस्टम्स आर ह्यूरिस्टिक, रूल्स ऑफ थंब और सिंप्लीफिकेशंस दैट इफेक्टिवली लिमिट द सर्च फॉर सॉल्यूशन। आइए हम इस चीज़ को एक डायग्राम की मदद से समझते हैं, एक मिसाल की मदद से समझते हैं। फर्ज कीजिए कि आप एक ऐसा सिस्टम बनाने जा रहे हैं जो कि लिमिट करे या आइडेंटिफाई करे कि जो हाईजैकिंग है, हाईजैकिंग ऑफ द प्लेन जो है उसको हम लिमिट करना चाह रहे हैं। उसके दो तरीके होंगे, एक अल्गोरिथमिक है और दूसरा ह्यूरिस्टिक है। अल्गोरिथमिक और ह्यूरिस्टिक का जो फ़र्क है वो इस डायग्राम की मदद से हम उसे वाजे करना चाहेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप प्रिवेंट द स्काई जैकिंग ऑफ ए कमर्शियल एयरलाइनर। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमारा जो कमर्शियल एयरप्लेन्स जो हैं उनकी हाईजैकिंग जो है उसको रोका जा सके। प्रिवेंट स्काई जैकिंग फ्रॉम बोर्डिंग, स्काई जैकर्स फ्रॉम बोर्डिंग द एयरलाइन। तो आपका क्या हमारा किस तरह से करेंगे हाईजैकिंग के, एयरप्लेन की हाईजैकिंग को हम किस तरह से रोक सकते हैं? इस तरह से रोक सकते हैं कि हम हाईजैकर को जहाज के ऊपर चढ़ने ही ना दें। अब हमारे पास क्या चॉइसेस हैं कि हम हाईजैकर को जहाज पर चढ़ने से रोक सकें? उसके दो तरीके, अल्गोरिथमिक तरीका और ह्यूरिस्टिक तरीका। अल्गोरिथमिक तरीका जो है वो ये चाहेगा, स्ट्रिप सर्च एवरी पर्सन हु इज गिवन एक्सेस टू द एयरलाइनर, कि जहाज तक जो भी शख्स, जिसको भी जहाज तक जाने दिया जाए उसकी पूरी तलाशी ली जाए। ठीक है, अगर आपको जूते उतरवाने पड़ें, अगर आपको कपड़े उतरवाने पड़ें, अगर आपको विग उतरवानी पड़े, वट एवर यू हैव टू डू, आप पूरी सर्च के बाद, एक तरीका ये है जो अल्गोरिथमिक तरीका है कि आप स्ट्रिप सर्च एवरी पर्सन हु इज़ गिवन एक्सेस टू द एयरलाइनर एंड सर्च ऑल लगेज, सारा जो सामान है हर सामान को आप उसकी तलाशी लें। दिस इंक्लूड्स ऑल पैसेंजर्स, फ्लाइट क्रूज एंड मैकेनिक्स। अल्गोरिथमिक कॉन्सेप्ट के कॉन्ट्रेरी टू दैट, आइए अब हम देखते हैं कि अगर यही चीज़ हम ह्यूरिस्टिक तरीका अप्लाई करना चाहें तो वो किस तरह से होगी। ह्यूरिस्टिक्स में आप देखेंगे कि हम फॉर एग्जांपल द ह्यूरिस्टिक विच वी हैव बिल्ड फॉर प्रिवेंटिंग ए कमर्शियल एयरलाइनर फ्रॉम हाईजैकिंग इज, विल पुट ऑल द पैसेंजर्स एंड लगेज थ्रू ए मेटल डिटेक्टर, सर्च ओनली दोज पैसेंजर्स दैट सेट ऑफ द डिटेक्टर और दैट मैच ए प्री डिटर्मंड स्काई जैकर प्रोफाइल बेस्ड ऑन सर्टन कैरेक्टरिस्टिक्स सच एज एज, ड्रेस, बिहेवियर एंड सो ऑन। नाउ द पॉइंट वी आर मेकिंग इज दैट इन अल्गोरिथमिक यू गो ऑल द पॉसिबल राउट, यू सर्च ऑल द पैसेंजर्स
regardless they are the crew members or they are the passengers or they are the mechanics or other support staff. You search all of them, algorithmic approach. And as well as you search all the luggage. Contrary to that, in a heuristic situation or in a heuristic algorithm, what you'll do is you pass on all the passengers through a metal detector, pass on the luggage through the metal detector, and search only shortlisted candidates where your metal detector signals that there is something fishy, or certain persons, despite the fact that they don't turn the metal detector on, uske bawajood jab aap dekhte hain ki ek shakhs ka profile jo hai wo match karta hai hijacker ke sath, to aap uski strip search kar sakte hain. To expert systems mein, in conventional programs, what we do is we follow the algorithmic approach, whereas in the expert system we follow the heuristic approach. Aziz talaba, aaiye ab jab humne is cheez pe एग्री कर लिया कि एक्सपर्ट सिस्टम्स जो हैं वो ह्यूरिस्टिक्स कॉन्सेप्ट पे बेस्ड करते हैं और जो आपके कन्वेंशनल प्रोग्राम्स हैं वो अल्गोरिथमिक अप्रोच पे बेस्ड करते हैं, तो आइए अब हम देखें कि एक्सपर्ट सिस्टम का स्ट्रक्चर क्या है. आपको याद होगा कि अपने किसी पिछले प्रोग्राम में हमने ये डिस्कस किया था कि एक्सपर्ट सिस्टम के दो मेन हिस्से हैं, वन नॉलेज बेस, अदर इन्फ्रेंस इंजन. तो नॉलेज बेस क्या है आइए देखिए. द कलेक्शन ऑफ डोमेन नॉलेज इज कॉल्ड नॉलेज बेस, हमने पहले भी डिस्कस किया है. व्हाइल द जनरल प्रॉब्लम सॉल्विंग नॉलेज इज कॉल्ड इन्फ्रेंस इंजन. अब आप जरा गौर कीजिए कि डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज जो है, अब नॉलेज की भी दो किस्में होगी, एक डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज है जिसे हम नॉलेज बेस कहेंगे, और जनरल प्रॉब्लम सॉल्विंग एल्गोरिदम या प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसीजर जो है उसके बारे में जो नॉलेज है उसको हम इन्फ्रेंस इंजन कहेंगे. ए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज्ड इन दिस फैशन इज कॉल्ड नॉलेज बेस्ड सिस्टम. एज सच एक्सपर्ट सिस्टम्स आर आल्सो नॉलेज बेस्ड सिस्टम्स. क्योंकि हमारा जनरली हमने इस चीज़ पर एग्री कर लिया कि जो भी सिस्टम नॉलेज पे बेस करेगा दैट विल बी ए नॉलेज बेस्ड सिस्टम. And since expert systems are based on knowledge, expert systems are knowledge-based systems. इस डायग्राम की मदद से हम इसको मज़ीद ज़रा वाज़े करते हैं. आप देखते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्राम्स जो हैं वो प्रोग्राम दे एग्जिबिट इंटेलिजेंट बिहेवियर बाई स्किलफुल एप्लीकेशन ऑफ ह्यूरिस्टिक्स. ये जनरल डेफिनेशन जो है इस पर हम ऑलरेडी एग्री कर चुके हैं. देन वी कम टू the knowledge based systems make domain knowledge explicit and separate from rest of the systems. Knowledge based systems make domain knowledge explicit and separate from rest of the system, whereas the expert systems apply expert knowledge to difficult real world problems. As such we conclude that expert systems आर नॉलेज बेस्ड सिस्टम्स. आइए अब हम थोड़ा सा एक्सपर्ट सिस्टम के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं. एक्सपर्ट सिस्टम के स्ट्रक्चर के बारे में मैंने पहले जिक्र किया कि दो हिस्से, नॉलेज बेस और इन्फ्रेंस इंजन. नॉलेज बेस जो है वो दो शक्ल में हो सकती है, हमने पहले भी जिक्र किया कि डोमेन नॉलेज जो है दैट इज कंटेन्ड इन द शेप ऑफ द फैक्ट्स एंड इन द शेप ऑफ द रूल्स. डोमेन नॉलेज कहाँ पर होगा नॉलेज बेस में? Facts or rules. Whereas the inference engine, which is a general problem solving knowledge, it is further divided into interpreter and scheduler. अब आप facts और rules के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं कि facts जो है वो किसी भी domain के बारे में जो information है, facts है उसके बारे में जो rules हैं वो और उनमें certainty factor का element हो सकता है. आज के प्रोग्राम में हमने जिन चीज़ों की गुफ्तगू की वो थी ऑर्गेनाइजिंग नॉलेज. हमने ये देखा कि हम नॉलेज को फैक्ट्स की शक्ल में या रूल्स की शक्ल में ऑर्गेनाइज कर सकते हैं. फैक्ट्स या रूल्स जो हैं वो ट्रू या फॉल्स भी हो सकते हैं, और ट्रू और फॉल्स 100% नहीं भी हो सकते. एज सच द कॉन्सेप्ट ऑफ सर्टेनिटी फैक्टर इज़ एसोसिएटेड विद. इसके साथ ही हम अपनी आज की गुफ्तगू को यहाँ पर ख़त्म करते हैं.
Until next time, Allah Hafiz.